देवी कह रही बारे भैया तुझे मैंने छोटे बच्चे अपने हाथों में खिलाए लेकिन तूने जिंदगी एक प्यास बन के रह गई। जिंदगी एक प्यास बन के रह गई। इधर बताया गया है अब देवकी इस तरह से जब कहने लगी, लेकिन एक दिन धीरे धीरे समय बीतता जा रहा। देवकी बोली कि मेरी जेल लगी देवकी रो रही है, सोच रही कि मैंने सोचा था अपने साथ